हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। सो दोस्तों, आज हम लोग निकल चुके हैं काम के लिए। कल तो काम हुआ नहीं था दोस्तों, कल गाड़ी निकला नहीं था। आज देख सकते हैं धूप भी निकल चुका है, हम भी निकल चुके हैं, गाड़ी लेके निकल चुके हैं हम लोग। आज हम लोग को रोड का काम मिला हुआ दोस्तों, रोड में काम जो चल रहा है वही में फिक्स हम लोग जाने वाले हैं। जा रहे हैं दोस्तों पेट्रोल पंप में तेल भरा के फिर दोस्तों वहाँ पर रोड पर जाएंगे दोस्तों। तो दोस्तों वहीं पर मिलते रहे दोस्तों। कल तो काम हुआ नहीं था, कल तो बड़ा सा ब्लॉक बना हुआ है, देखते हैं हम लोग करेंगे दोस्तों। ठीक है दोस्तों, चलिए रोड के काम में दिखाते हैं आप लोगों को क्या क्या होता है, क्या क्या नहीं होता है आज के दिन। पेट्रोल पंप में तेल भरवा लिए हैं दोस्तों, यहाँ से निकल रहे हैं दोस्तों। तेल भरा कितने का भरवाए देख सकते हैं, ज़्यादा काम नहीं चलेगा, कितना का भरवाए हैं, ज़्यादा काम नहीं चलेगा। यहाँ से निकल रहे हैं, रोड के पास जाते हैं, देखते हैं कब ट्रैक्टर आएगा, लोडिंग करना है। ठीक है दोस्तों, वहाँ जाके आप लोगों को दिखाते हैं कैसा काम होता है नहीं होता है। सो फाइनली दोस्तों हम लोग यहाँ पहुँच चुके हैं। रोड के काम से जहाँ होता है वहीं पर, जहाँ स्टॉक किया हुआ रहता है वहीं पर सब चीज़ स्टॉक किया है, वहीं पर पहुँच चुके हैं हम लोग दोस्तों। अब यहाँ पर ट्रैक्टर आ रहा है, लोडिंग करेंगे। पर दोस्तों मेरा थोड़ा तबीयत ख़राब हो चुका है, कुछ दिन से ख़राब है तबीयत, आज ज़्यादा ही ख़राब लग रहा है। देखते हैं, दवाई ववाई खा रहे हैं फिर भी ठीक नहीं हो रहा है अच्छी तरह से। पूरी तरह से ठीक होगा तब तो अच्छा लगेगा। आज ज़्यादा ही माथा दर्द कर रहा है। ट्रैक्टर आ चुका है दोस्तों, लेकिन लोडिंग नहीं दिखा पा रहे, वो आया नहीं ना, खाना बना रहा है अभी, आया नहीं है। आज गैस खत्म हो गया था इसलिए खाना बना रहा है अभी, तो आया नहीं है इसलिए नहीं दिखा पा रहे हैं। देख सकते हैं 2 बार दे है गिट्टी, 1 बार अब बालू दे रहे हैं। दिखा तो नहीं पाएंगे, वो आएगा तभी दिखा पाएंगे दोस्तों। ठीक है, उसको आने दीजिए, उसको बार दिखाएंगे दोस्तों, आप लोग को लोडिंग दिखाएंगे दोस्तों, क्या क्या लोडिंग करते हैं नहीं करते हैं सब दिखाएंगे।